दरियाए सिंध के ऊपर हमारा ब्रिज है, जो स्टेशन अटक खुर्द के ऊपर बना हुआ है। और ये हमारा पुल है अटक पुल। ट्रेन अटक से पास हो रही है। और अगर आप थोड़ा सा इधर से आप इस साइड पर जाएं तो ये सारा दरिया अटक है। अटक है, तो आप अपने व्यू की तरफ आते हैं, अटक है। के ऊपर से दरिया है,